मराठा पाठीमागे आज पूर्ण महाराष्ट्रातला आणि भारतातला मराठा समाज एकवटलेला आहे आरक्षणाच्या निमित्ताने आणि त्या आरक्षणाच्या निमित्ताने जो समाज आज एकवटलेला आहे त्याचे नेतृत्व जरांगी पाटील करीत करीत आहे बाल जिद्दीने करीत आहे त्या आरक्षणाच्या ह्या लढ्याला आम्ही मुस्लिम समाजाचा संपूर्ण आणि सक्रिय पाठिंबा इथं आहे करीत आहोत त्याचप्रमाणे जरांगा सर्वात आधी मुस्लिम समाजाच्या आरक्षणाच्या बाबतीत बोलले ते आणि त्या आरक्षणाच्या बाबतीत बोलल्यानंतर ती सुद्धा एक चळवळ उभी राहू पाहत आहे महाराष्ट्रात आमची आणि समाजाला विनंती आहे की मुस्लिम समाजाच्या आरक्षणा बाबतीत त्यांनी सुद्धा लढा घ्यावा आणि आमच्या ह्या चळवळीला सुद्धा त्यांनी सक्रिय पाठिंबा द्यावा ती विनंती नमस्ते आज जो मराठा सेवा संघ और चित्र मुस्लिम ब्रिगेड और कुल जमात तंजीम की जानिब से हमारे जो मराठा समाज के योद्धा और जितिन जब पटेल साहब ने जो बेड़ा उठाया और उनका सोलापुर के अंदर उनका आगमन है उसके साथ साथ हम सभी मुस्लिम समाज के जुम्मेदार बीजापुर बेस से निकलकर छुआजी महाराज के तक वहाँ पर जाकर इन हमारा पटुंबा देंगे और उम्मीद है जो मराठा आरक्षण के लिए उन्होंने इतनी जद्दोजहद कर जो काम को अंजाम दिया उसी तरह मुस्लिम भाइयों को भी वो वी बीच में आवाज कि हम उनके लिए भी हम आरक्षण के लिए लड़ेंगे तो उम्मीद है कि हमारे मराठा भाई हमको ना उम्मीद नहीं करेंगे इन हम उनके साथ कंधा कर सोलापुर शहर के सभी मुसलमान भाई पहुंचने की कोशिश करेंगे कुल जमाती तंजीम और मुस्लिम शिवाजी ब्रिगेड की जानिब से मैं इस बात को वाजे करना चाहता हूं कि सात तारीख़ को हमारे माननीय चरंगे पाटिल साहब शोलापुर तशरीफ़ ला रहे हैं हम उनका सर मकदम करते हैं खुश और वेलकम कहते हैं कि बराठा समाज के आरक्षण के लिए वो बड़ी जिद्दोजहद और कोशिश कर रहे हैं और उसके लिए अपने तन मन धन की बाजी लगा रहे हैं हम उनके साथ खड़े हैं कुल जमाती तंजीम और मुस्लिम ब्रिगेड समाज शिवाजी समाज की जानिब से और तमाम मुसलमानों की जानिब से हम उनके साथ हैं और हम ये भी उनसे दरख्वास्त करते हैं कि वो मुस्लिम समाज के आरक्षण के लिए भी कोशिश करें और उसके लिए भी वो मांग बढ़ाएं और हमेशा हम पहले भी साथ थे आज भी हम साथ हैं आइंदा भी हम